जय श्री राम दोस्तों, आप लोग के लिए फिर आज एक और वीडियो लेके आ गया हूँ। बजट ट्रेन में सीलिंग फैन लेके आ गया हूँ। हैवी ड्यूटी में रहने वाला है, 2 साल वारंटी दूंगा आपको। पूरा ओरिएंटल प्लस करके नाम से आने वाला है। रेट रहने वाला है सिर्फ 999 रुपये। 2 साल का वारंटी दूंगा। जिसको भी लेना हो जल्द से जल्द विजिट करें। इलेक्ट्रिकल कलर देख सकते हैं, स्मोक ब्राउन काफी प्यारे कलर में आया हुआ है। हैवी ड्यूटी में रहने वाला है सीलिंग फैन। जिसको भी लेना हो जल्द से जल्द विजिट करें। इलेक्ट्रिकल ऐसी धमाकेदार ऑफर चाहिए तो फॉलो करके रखे रहे हमारे पेज को। मिलते फिर और वीडियो के साथ। जय श्री राम, धन्यवाद।